तो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल टेक्निकल इंटरेक्ट में। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी कमाल होने वाली है क्योंकि मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक कमाल की वीडियो। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा अगर दोस्तों आपके फ़ोन में अगर पॉप वाला मैसेज फिर से आ रहा है तो दोस्तों कई लोगों की ऐसी इशू थे, कई लोगों की ऐसी प्रॉब्लम थी जिसके बारे में मैं आपसे डिस्कस करूंगा इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अमेजिंग वीडियो और देख लेते हैं कैसे आप इस पॉप वाले प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो अपने स्मार्टफोन में। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आपके पास BSNL का सिम कार्ड है तो उस केस में मैंने दोस्तों काफ़ी रिसर्च की, काफ़ी पता किया और दोस्तों ये नतीजा निकल के आया यहाँ पे। अगर आपके पास अगर BSNL का सिम कार्ड है और उस केस में अगर आपके फ़ोन में बीप वाला मैसेज आ रहा है तो आपको कस्टमर केयर से ही कांटेक्ट करना पड़ेगा। अगर दोस्तों आप कस्टमर केयर को कॉल करोगे तो आपका वहां से वो फ्लैश SMS जो है वो डिसेबल कर देगा, यानी कि आपको जो फ्लैश SMS सर्विसेज हैं वहां से आपकी डिसेबल हो जाएंगी। तो इसीलिए आप मुझे बार बार कमेंट में ना कहिए कि आप BSNL के ऊपर भी वीडियो बनाइए, क्योंकि BSNL के ऊपर दोस्तों ऐसा कोई मैसेज नहीं है, यानी कि ऐसा कोई ट्रिक नहीं है कि जिसका आप यूज़ करके यहाँ पे फ्लैश SMS को डिसेबल कर सकें। तो दोस्तों अगले सिम कार्ड की तरफ बढ़ते हैं। वोडाफोन का सिम कार्ड अगर आपके पास है तो आप कैसे फ्लैश SMS को डिसेबल करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और देख लेते हैं पहले वोडाफोन यूज़र के लिए कैसे आप इस फ्लैश SMS को डिसेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास वोडाफोन का सिम कार्ड, जैसे कि आप यहाँ देख पाएंगे मेरे पास वोडाफोन का सिम कार्ड यहाँ पे है, तो मैं यहाँ पे वोडाफोन सर्विसेज को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा फ्लैश का, आपको सिंपली कर देना फ्लैश। फ्लैश पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा यहाँ पे सर्विसेज का, सर्विसेज आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ फ्लैश मिलेगा। फ्लैश पे जाएंगे यहाँ पे एक्टिवेशन का ऑप्शन मिलेगा। एक्टिवेशन जाकर आपको करना है डीएक्टिवेट, सिंपली दोस्तों कर देना है तो आपका जो फ्लैश सर्विसेज है वो डीएक्टिवेट हो जाएगी। तो दोस्तों चलिए अगले सिम कार्ड प्रोवाइडर की तरफ बढ़ते हैं जो कि है एयरटेल। अगर दोस्तों आपके एयरटेल के सिम कार्ड अगर आपने फ़ोन में लगाया हो, अगर आपके फ़ोन पे बीप वाला SMS आ रहा है तो आप उसको कैसे फिक्स कर सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। दोस्तों आपको कैसे फिक्स करना है मैं आपको बता दूं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जाना है अपने फ़ोन में और सबसे पहले आपको ओपन करना है एयरटेल लाइव यानी कि सिम कार्ड वाले एप्लीकेशन को। और एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको जाना है, वहाँ पे आपको मिलेगा एयरटेल नाउ का ऑप्शन। वहाँ पे एयरटेल नाउ पे आपको क्लिक करना है और वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट स्टॉप का। और दोस्तों वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको स्टार्ट स्टॉप का। आप वहाँ पे स्टार्ट स्टॉप जो आपको लिखा है तो आप वहाँ पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप वहाँ देखेंगे तो वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको स्टॉप का, तो आप वहाँ पे कर दीजिए स्टॉप। और स्टॉप करने के बाद आपको जो फ्लैश SMS है वो चीज़ें आनी बंद हो जाएंगी आपके नंबर पे, यानी कि आपका जो फ्लैश SMS है वो दोस्तों सक्सेसफुली सेंड हो जाएगा और दोस्तों आपका जो बीप वाला मैसेज आ रहा है आपके फ़ोन पे वो भी आना बंद हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं अगले सिम कार्ड प्रोवाइडर तरफ जो कि जियो। तो दोस्तों जियो का प्रॉब्लम ये है कि आपको यहाँ पे कस्टमर केयर की ही हेल्प लेनी पड़ेगी, यानी कि अगर आपके पास जियो का सिम कार्ड है और आपके फ़ोन पे बीप वाला SMS आ रहा है तो उस केस में आपको जियो के कस्टमर केयर सर्विस में ही कॉल करना पड़ेगा। यहाँ दोस्तों आपको अगर पता होगा तो आप यहाँ पे माई जियो एप्लीकेशन पे जाओगे तो वहाँ पे आपको करना है सिंपली डू नॉट डिस्टर्ब को एक्टिवेट। और डू नॉट डिस्टर्ब को अगर आप एक्टिवेट कर देते हो तो आपके जियो में ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, यानी कि आपके फ़ोन में जिसमें आपने जियो का सिम कार्ड लगाया है वहाँ पे बीप वाला SMS आना बंद हो जाएगा। तो उम्मीद दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो आप कर दीजिए इस वीडियो को दोस्तों लाइक। अगर दोस्तों चैनल पे पहली बार आए चैनल को दोस्तों कर दीजिए सब्सक्राइब। अगर दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया अपने फ्रेंड्स के साथ जिसके फ़ोन में ये प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को फटाफट दोस्तों फैला दीजिए सभी लोगों के पास। खैर दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।